जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जो मंत्रा में। दोस्तों, रेलवे ने निकाली है बहुत बड़ी भर्ती। 2019 की 1,30,000 की भर्ती निकाली है। तो दोस्तों, बहुत खुशी हो रही होगी कि 1,30,000 की भर्ती निकाल दी। कभी आपने सोचा कि ये रियल है या फेक है? तो इसके बारे में इस वीडियो में हम पूरी जानकारी जानने वाले हैं, क्योंकि मैंने पूरी पड़ताल की है कि उसके बाद में लास्ट में क्या निचोड़ निकला। इस वीडियो में पूरा बताने जा रहा हूँ दोस्तों। अभी तक रेलवे की मैंने साइट भी देखी है और ये नोटिफिकेशन कहाँ से आए उसके बारे में पूरी पड़ताल की है, आपको लाइव में दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट करिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाने बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि दोस्तों हम जो भी न्यूज़ आती है ना वो पूरी एकदम रियल वाली लेके आते हैं। वो फेक वेक के चक्कर में हम नहीं पड़ते दोस्तों। तो जो भी न्यूज़ है वो मैं आज पूरी एकदम रियल बताऊंगा, आपको लाइव बताऊंगा, सर्च करके बताऊंगा। आप देखना पूरा वीडियो लास्ट तक। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये वाला नोटिफिकेशन है वो सब आप लोग देख रहे होंगे और आप खुशी भी होंगे, खुश होना भी चाहिए कि रेलवे ने 1,30,000 भर्ती निकाली है। तो दोस्तों देख सकते हो, जैसे कि रेलवे का नोटिफिकेशन आता है वैसे आपको लग रहा है ये मतलब इतने में कोई पद के बारे में कुछ नहीं पता कि किसके लिए कितनी पोस्ट है। अप्रोक्सीमेट दे दी है 1,30,000, क्योंकि पीयूष जी गोयल ने एक बार इसकी घोषणा की थी, उसी के बेस पे ये मेरे को तो लग रहा है। तो आप इसमें पूरा नोटिस कर सकते हो, देख सकते हो कि कितना क्या बोला गया है। नीचे साइन भी नहीं है, स्कैन किया हुआ है। अगर रेलवे ऐसी जानकारी कोई ऑफिशियली देती है अपनी साइट पे तो देगी कम से कम। अगर रील है, आपको आप सोचते हो रील है तो कोई बात नहीं, लेकिन मैंने जहाँ तक देखा है ये मेरे को थोड़ा बहुत उसमें गड़बड़ लग रहा है। मैंने साइट पे भी सर्च करके देखा। दोस्तों बताना चाहूँगा, कोई भी रेलवे का रिक्रूटमेंट आता है न्यूज़पेपर में उसका आता होगा ना, कुछ ना कुछ खबर तो आता है पक्का। इसका आपने खबर देखा? नेट गूगल पे आप सर्च करके देखिएगा कि रेलवे ने निकाली 1,30,000 भर्ती। मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, देखिएगा। तो दोस्तों देख सकते हो, रेलवे ने निकाली 1,30,000 पदों पर भर्ती। तो इसमें देखिएगा बिल्कुल कहीं भी नहीं मिलेगा। एक मिली है आपको, देखो ये आरआरबी 15 अगस्त 2018 को रेलवे मंत्री ने पीयूष जी गोयल ने एक बार बोला था कि हम 1,30,000 के पदों में भर्ती निकालेंगे। लेकिन इसका नोटिफिकेशन अगर अभी घोषणा होती तो सारे न्यूज़पेपर वाले नहीं छापते, इसको कन्फर्म छापते। जैसे आपको दिखाता हूँ रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट के बारे में, देखिएगा लाइव दिखाता हूँ आपको। ग्रुप डी रिजल्ट, ग्रुप डी रिजल्ट, ठीक देखते हैं। तो आपको रेलवे ग्रुप डी की खबर देखो 2 घंटे की पहले की मिल रही है, देख लो। अगर ऐसा कुछ होता है तो न्यूज़पेपर में कंफर्म आता है, रेलवे अपनी ऑफिशियल साइट पे डालता है और पूरी जानकारी देता है, न्यूज़पेपर को भी देता है, न्यूज़ जो टीवी चैनल है वो भी दिखाते हैं। लेकिन मेरे को इसमें ऐसा कुछ नहीं लग रहा। ग्रुप डी का आपको देखो कितनी मिल जाएगी लाइव रिजल्ट। इतनी बड़ी अगर 1,30,000 की भर्ती निकलती है तो इन्फॉर्म कंफर्म उसकी इन्फॉर्मेशन मिलती है। दोस्तों यूट्यूब चैनल पे कुछ भी चल रहा है, कोई नहीं सोच रहा, लेकिन जो फैक्ट बेसिस है बेरोजगारों के साथ में जो हो रहा है, फैक्ट बेसिस न्यूज़ प्रोवाइड करवानी चाहिए। दोस्तों अगर आप मानते हो ये सही है तो मानो, लेकिन मैंने आपको लाइव दिखा दिया है। आप सही मानते हो तो सही मानो और गलत मानते हो तो गलत मानो। मैंने लाइव टेस्ट करके आपको दिखा दिए, मेरे काम था इतना ही दोस्तों। लाइव हमारी जो रियल खबरें होती हैं बेरोजगारों के लिए देखने के लिए, अगर आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो। जो भी न्यूज़ रियल होगी, जो भी अच्छी होगी, बेरोजगार के फेवर वाली होगी, हम आपके लिए रेलवे से संबंधित सारी न्यूज़ लेके आते हैं। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद जय भारत।